सर्दियां आ रही, छोटे बच्चों को खांसी सिरप देते वक्त ये गलती कभी न करें। मौसम तब्दील होते ही बच्चों को नज़ला खांसी की शिकायत होना एक आम बात है, लेकिन उससे भी आम बात है वालिदैन का बगैर डॉक्टर से पूछे खुद ही उसे खांसी का सिरप पिला देना। बहुत जरूरी है कि खांसी के शरबत का फार्मूला जरूर पता हो, क्योंकि अगर डेक्सोमेथोर्फिन है तो 4 साल से छोटे बच्चों के लिए वो खतरनाक हो सकता है। ये जान लें कि खांसी कोई बीमारी नहीं, बल्कि सांस की नाली को साफ करने के लिए जिस्म का एक कुदरती, हिफाजती और खुदकार अमल है। लेकिन डेक्सोमेथोर्फिन इस अमल को दबा देती है, चनांचा छोटे बच्चे की नालियों में रेशा वगैरह इकट्ठा होता रहता है और आखिरकार वो नमूनिया वगैरह का शिकार हो जाता है। इसलिए जिस भी खांसी के शरबत के नाम के साथ लफ्ज डी लिखा हुआ है उससे इज्तनाब करें और छोटे बच्चों की खांसी बलगम का इलाज शहद, अदरक, काली मिर्च जैसे कुदरती अज्जा के मुरक्कब से करें।